तो अभी अश्विन की भी न्यूज़ आ चुकी है सरफेस पे कि शायद अश्विन को ट्रेड करेंगे विथ वन प्लेयर कमिंग अप। आई डोंट नो, शायद शिवम दुबे जा सकते हैं चेन्नई के सेटअप से बाहर। एक यंग, आई थिंक नए फिनिशर को ढूंढेंगे वो सीएसके के टीम, जो कि मोर रिलायबल होंगे देन शिवम दुबे, क्योंकि शिवम दुबे पेस के सामने हल्का सा वो मतलब दे आर, इट्स नॉट परफेक्ट अगेंस्ट पेस। स्पिन के अगेंस्ट बहुत बढ़िया खेलते हैं, लेकिन पेस जो कि एक ट्रेडिशनली डेथ ओवर के लिए काफ़ी अफोर्डेबल है वो। और द सेकेंड न्यूज़ थी कि जो रूमर्स थे वो कंफर्म कर दिए है एक क्लोज सोर्स ऑफ बीसीसीआई ने कि रोहित शर्मा के और विराट कोहली के साथ कोई भी अभी तक बात हुई नहीं है। बट गंभीर को ये समझना पड़ेगा, अगला वर्ल्ड कप साउथ अफ्रीका में है, जिम्बाब्वे में, नाम्बिया में। द कंडीशन वोंट बी एज ईजी एज इंडिया। वो कंडीशंस काफ़ी ट्रिकी होने वाली है, बाउंसी पेस होंगे और काफ़ी डिफिकल्ट होगा। एंड विद द सीनियर लेवल ऑफ एक्सपीरियंस विराट कोहली एंड रोहित शर्मा हैव इन साउथ अफ्रीका, वी शुड थिंक दैट दे शुड गो ऑन एंड प्ले द tournament, and Rohit Sharma should continue as captain. Thank you so much, and please let me know.